ବର୍ତ୍ତମାନ ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ବଡ଼ ସୂଚନା ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ଭୀଷଣ ବାତ୍ୟା ତେବେ 27ଟି ରାଜ୍ୟକୁ ଭୀଷଣ ବାତ୍ୟା ନେଇ ସତର୍କତା ଆସାମରେ 6 ଲକ୍ଷରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ପ୍ରଭାବିତ ଜାଣିବା କେଉଁ ସବୁ ରାଜ୍ୟକୁ ଭୀଷଣ ଆଲର୍ଟ ଜାରି କରାଯାଇଛି ତା ପୂର୍ବରୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଯଦି ପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗସାଥୀମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର କରିନିଅନ୍ତୁ जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि तेज देशर विभिन्न राज्य में लग रही वर्षा विशेष भाव आसाम में किछि दिन हेब वर्षा लग रही लगान वर्षा जो राज्यर 19टी जिले में 6.5 लक्षरू अधिक लोक प्रभावित होती बन्यार एपर्यंत 35 जनक मृत्यु होता जमापड़ी तेज आसाम और अरुणाचल प्रदेश में किछि दिन हेब लगान वर्षा जारी रही जहाँफल नदी में बन्या स्थिति देखा मिली ब्रह्मपुत्र सुवर्णसिरी देख दिसंग बुराही दहिंग जिया भराली आदि नदी में विपद संकेत उपर पानी बहुचे विगत 24 घंटे बन्या पानी जो 44 सड़क गोटे पोल और 6टी घर क्षतिग्रस्त होता सूचना रही तेज भारतीय पाणीपाग केन्द्र आज देशर 27टी राज्य को भीषण बात्या नहीं आलर्ट जारी कर पश्चिमबंग सिक्किम अरुणाचल प्रदेश नागालैंड मणिपुर मिजोराम त्रिपुरा गुजरात हिमाचल प्रदेश पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ उत्तर प्रदेश बिहार गोवा महाराष्ट्र तमिलनाडु केरल राजस्थान मध्यप्रदेश छत्तीसगढ़ झारखंड ओडिशा और कर्णाटक को आलर्ट जारी कर भारतीय पाणीपाग केन्द्र सेपटे बंगोपसागर दाना बांधुछि आउ एक लघुचाप जहाँकि आसंता 4 तारिखରୁ पुणी राज्य में हेब प्रबलरू अति प्रबल वर्षा एने सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग किछि जिले में भयंकर बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना किछि जिले में प्रबल वर्षा सहित बहिब पवन तेज यह समय घर पदा को न बाहर पाणीपाग विभाग सतर्क चेतावनी जारी।